عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون صدق الله مولانا العظيم معزز حاضرین عزیز طلبہ اور طالبات بحمد اللہ تعالی آج اللہ جل مجدہ کی توفیق سے ہم سورہ حجرات کی آیت نمبر 7 پر اپنی گفتگو کر رہے ہیں. یہ تلاوت کی گئی آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, بنیادی ارشاد تو صحابہ کرام کو ہے چونکہ وہ مخاطب اولی تھے, اولی مخاطب تھے. اس کے بعد پھر وہی حکم صحابہ کرام کے بعد امت مسلمہ کے کو کنوے ہو جاتا ہے, منتقل ہو جاتا ہے, اور تاریخ اسلام کے اور امت مسلمہ کے ہر دور میں اور ہر طبقے میں وہ حکم آگے کیری کرتا ہے, کنٹینیو کرتا ہے. اس میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ وَعْلَمُوا, جان لو, اور اس کا مطلب ہے کہ یہ بات جو ہم کہہ رہے ہیں اسے اچھی طرح ذہن نشین کر لو, اچھی طرح ذہن نشین کر لو. اب جب قرآن مجید کوئی حکم اس انداز کے ساتھ بیان کرے اور شروع کرے تو صاف ظاہر ہے کہ بڑی خاص توجہ دلائی جا رہی ہے, کیونکہ قرآن مجید کی تو ہر بات یاد رکھنے والی, سمجھنے والی, ذہن نشین کرنے والی کوئی بات اور کوئی حکم اللہ رب العزت کا اور قرآن مجید کا ایسا نہیں ہوتا جسے انسان نظر انداز کر دے. تو جب بطور خاص کہا جائے وَعْلَمُوا, جان لو, مطلب ہے یہ بات کبھی نہ بھولو, اسے ہمیشہ ذہن نشین رکھو, یہ بات ہمیشہ محفوظ رکھو. کیا؟ ان فیکم رسول اللہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں خود موجود ہیں, تم میں بولیے خود موجود ہیں. یہاں ایک بات تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے حوالے سے ایمان کے درجے میں ہے اور روحانی اعتقاد کے درجے میں ہے, اور آپ کا جو مقام و منصب ہے اور امت کے ساتھ جو آپ کا تعلق ہے اس کی نشاندہی کرتا ہے. ایک پہلو, ایک پہلو کا تعلق تعلیم کے ساتھ ہے, تربیت کے ساتھ ہے, اور آگے ایک سسٹم ڈیولپ کرنے کے ساتھ. اعتقادی پہلو تو یہ, جیسے میں نے پہلے بھی مختلف قرآنی احکام کے حوالے سے ایک نقطہ سمجھایا ہے کہ یہ سوال یوں سوچا کریں, طالب علم جو طلباء بھی بیٹھے ہیں اور اساتذہ بھی اور دین کا فہم رکھنے والے بھی, یوں سوچا کریں کہ اگر کوئی یہ کہے کہ یہ تو صحابہ کرام کو خطاب ہے,
ये इरशाद फरमाया कि जान लो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में मौजूद हैं। ये आयत करीमा का तर्जमा है, वअलमु अन्ना फीकुम रसूलल्लाह, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में मौजूद हैं। इस पर अगर कोई आलिम ये कहे कि ये तो सहाबा कराम को खिताब था, हमें खिताब नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर ये आयत हमने सहाबा कराम के बाद के दौर के लिए क़यामत तक उम्मत मुस्लिमा की इफादियत से खारिज कर दी। इस आयत करीमा का एड्रेस अगर उम्मत मुस्लिमा को नहीं, इसको कहते हैं एड्रेसी मुखातब, इस आयत करीमा के सिर्फ सहाबा थे और बाद के मुसलमान नहीं और हम नहीं, तो जो हुक्म इस आयत करीमा के जरिए दिया जा रहा है और जो बात समझाई जा रही है वो तो एक एक बात आपस में जुड़ी हुई है, इंटरलिंक्ड है हर बात। तो जब बुनियादी उसूल ही खत्म कर दिया आपने ये कहकर कि ये हमें तो खिताब ही नहीं, सहाबा कराम से खिताब था, तो फिर उस खिताब के तहत जितनी बात आती है वो भी फिर सहाबा कराम के लिए थी, हमारे लिए माज़अल्लाह इसका कोई हुक्म, इसकी कोई फादियत, इसकी यूटिलिटी, इसका बेनिफिट, इसका रेलिवेंस न रहा। यही बात बनती है ना, ये बड़ा अहम नुक्ता है। बाज़ लोग अपने किसी मनगढ़ंत अकीदे और अपने ज़हनी मफरूज़े को बचाने के लिए कुरान की निस्बत इस किस्म की बात कर देते हैं और नहीं देखते कि इसके रिपरकशंस क्या होंगे, इसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे, इस बात का नतीजा क्या निकलेगा। ये उस किस्म की बातों में से, लिहाजा सहाबा कराम के लिए भी है और कुरान मजीद का हर हुक्म हमारे लिए भी है। सहाबा कराम के लिए उनके हालात के मुताबिक था और वही हुक्म और खिताब हमारे लिए हमारे हालात के मुताबिक, उसकी नौइयत तो तब्दील होगी मगर जो बुनियादी हुक्म है उसका खिताब हर एक को होगा। ये बात बेसिक है, लिहाजा ये हुक्म के जान लो ए मुसलमानों, ए सहाबा कराम तुम भी जान लो और क़यामत तक की ए उम्मत मुसलिमा तुम भी जान ले, तमाम मुसलमान जान ले, ख़ा वो जिस ज़माने में भी हों, क्या जान लें, ज़हन नशीन रख लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें मौजूद हैं। ये इस आयत करीमा के पहले हिस्से का मफाद है। मुसलमान के लिए ये अकीदे के दर्जे में, ईमान के दर्जे में ये बात ज़रूरी है कि वो हमेशा इस तसव्वुर को, इस हकीकत को मुस्तहज़र रखे, यानी ज़हन नशीन रखे कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में मौजूद हैं। ये कुरान का ऐलान है, ये कुरान का ऐलान है। अगर ये बात समझ में आ जाए जो मैंने जिस तमहीद के साथ समझाई कि खिताब इसका सिर्फ सहाबा के दौर के लिए है या क़यामत तक के मुसलमानों के लिए, अगर जवाब ये हो कि क़यामत तक के मुसलमानों के लिए है तो बस फिर बात क्लियर हो गई। लिहाजा अब वो जो झगड़े बहस डिबेट मुनाजरे होते हैं उसका कोई बाकी जवाब रह गया, बोलिए। नस्से कुरानी से एक बात क्लियर हो गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक उम्मत मुस्लिमा में मौजूद हैं। जब तक कुरान का ये हुक्म मौजूद है और जब तक इस, ये मेरे जुमले बेटे आप याद रख लिया करें, खास तौर पे तालिबे इल्म असातिज़ा और जिन्होंने आगे बढ़ के दाई मुबल्लिग़ असातिज़ा उस्ताद मुरब्बी बनना है, ये बातें होती हैं, इसमें एक एक जुमला भी एक एक लफ्ज मैटर करता है और इसी से जो इल्म की सेहत बनती है। तो ये बात ज़हन नशीन होनी चाहिए कि जब तक ये कुरान का हुक्म मौजूद है और जब तक ये कुरानी खिताब उम्मत मुस्लिमा को बरकरार है और ये क़यामत तक बरकरार है और जब तक उम्मत मुस्लिमा मौजूद है, ये हुक्म भी मौजूद है, ये खिताब भी मौजूद है, सो तब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुसलमानों में मौजूद है।
आप इन दो चीजों को आप जुदा नहीं कर सकते। तो आप इस पर जो बहसें होती हैं वो बहसें इररिलेवेंट हो गई, वो गलत हो गई। अब सवाल ये पैदा होता है कैसे मौजूद है, ये सवाल पैदा होता है। सिंपल बात है, मैंने एक दरमियान में बात कही थी कि साफ जाहिर है उसकी सूरत हाल और नौइयत मुख्तलिफ होगी, जैसे हालात बदलेंगे, जैसे जमाना बदलेगा, जैसे सिचुएशन बदलेगी, वैसे उसकी नौइयत भी बदल जाएगी। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात ज़ाहिरी में थे तो बज़ाहिर मौजूद थे, सिंपल बात है, और बातिन भी मौजूद थे। जब हयात ज़ाहिरी में थे तो ज़ाहिरी तौर पे भी मौजूद थे और बातनी तौर पे भी मौजूद थे, क्योंकि बातनी फैज तो मौजूद था, जिस्मानी तौर पे भी मौजूद थे और रूहानी तौर पे भी मौजूद थे। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो फिर कयामत तक बाकी उम्मत मुस्लिमा के लिए जिस्मानी तौर पे तो गुम्बद खजरा में और मदीना तैयबा में उस मुकाम पर मौजूद हैं, जिस्मानी तौर पे मौजूद हैं और रूहानी तौर पर भी, मगर कयामत तक सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए उनका फीकुम अन्न फीकुम रसूलुल्लाह, तुम्हारे अंदर हैं रसूलुल्लाह सल्लम मौजूद, उसका माना क्या होगा? अब कयामत तक उम्मत में रूहानी तौर पर मौजूद हो, बातनी तौर पर मौजूद, लिहाजा उनका अदब कयामत तक उसी तरह रहेगा जैसे हयात ज़ाहिरी में सहाबा किराम के दौर में था। अब मैं उससे जो जो चीजें मुंतजा होती हैं, डिराइव होती हैं, जो जो चीजें बोलिए डिराइव, वो बता रहा हूं, उनका अदब उसी तरह उम्मत पे रहेगा क्योंकि वो कुरान की नस है कि तुम में मौजूद है, उनके हुकूक उसी तरह उम्मत पे बरकरार रहेंगे। अब बात राइट्स बरकरार रहेंगे, उनकी एहतराम इज्जत तकरीम अदब मैंने बता दिया वो बरकरार रहेगा, उनकी जात पाक के साथ इश्क और मोहब्बत और जान इसारी ये उसी तरह उम्मत के लिए बरकरार रहेगी। अन नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसहिम, ये इस आयत करीमा की तायीद कर रही है, साथ सपोर्ट कर रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों की जान से भी ज्यादा करीब हैं। और बाज लोग इसका तर्जमा करीब की बजाय यूं कर देंगे कि मोमिनों की जान से भी ज्यादा अजीज और महबूब हैं, दोनों दुरुस्त हैं, दोनों को इकट्ठा कर दें। तो लिहाजा क़यामत तक हुजूर मोमिनों की के लिए उनकी जान से भी ज्यादा महबूब रहेंगे और मोमिनों के जान से भी ज्यादा करीब रहेंगे। फीकुम रसूलुल्लाह का ये माना आ गया, वो तुम्हारे अंदर हैं और तुम्हारी जानों के भी ज्यादा करीब हैं, रूहानियत के लिहाज से, शफात के एतबार से, रहमत के एतबार से, फयूजात के एतबार से, नूरानियत के एतबार से, रूहानियत के एतबार से, अपनी तवज्जुहात के एतबार से, बरकात के एतबार से, ये वो जहत, और अपनी फैजान नबुव्वत के लिहाज से, अपने फैजान रिसालत के एतबार से, फिर अपनी तालीमात के एतबार से, अपनी सुन्नत के एतबार से, अपने तवस्सुल के एतबार से अल्लाह के हुजूर उम्मत के लिए वसीला बनना और शफात करने वाला होना, शफी होने, इन सारी जिहतों के एतबार से उम्मत के लिए के इताअत करना, हुजूर की इत्तबा करना, शरीयत अपनी शरीयत के एतबार से, नबुव्वत रिसालत और शरीयत के एतबार से, इन तमाम एतबारात से, और मैंने बताया अपनी रूहानियत के एतबार से, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह अकदसी और रफा और औलिया फरमाते, जिनके पर्दे उठ गए हैं और वो रूहानी तसर्रुफात को और रूहानी मौजूदात को भी देखते हैं, तो हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह अकदस सारी कायनात में और कायनाती फिजा में इस तरह सरायत कर गई है और कायनात आका की रूह अकदस और उसके फैज से और उसके नूर से इतनी मामूर और लबरेज है
जिस तरह समझें दिन के वक्त में सारी फिजा सूरज की रोशनी से लबरेज हो। आप अगर बाहर धूप पर चले जाएं दिन का वक्त हो तो सारी जो फिजा है वह सूरज की धूप से रोशनी से लबरेज होती है ना। अब वो नूर अलग से तो नजर नहीं आता, अलग से नूर नजर आता है, रोशनी नजर आती तो कैसे पता चलता है कि रोशनी है, ये बात समझने वाली। वो खुद तो नजर नहीं आती तो पता कैसे चलता है कि रोशनी और नूर है। पता यूं चलता है कि जहां नूर हो वो खुद नजर नहीं आता मगर उसकी वजह से दूसरी चीजें नजर आती, उसकी वजह से बोलिए दूसरी चीजें, यानी दूसरों को नजर आने के काबिल बना देता है। जो दूसरों को नजर आने के काबिल बना दे उसको नूर कहते हैं, उसको रोशनी कहते हैं। खुद दिखाई न दे, खुद दिखाई न दे मगर दूसरों को दिखाई देने के काबिल बना दे अपनी रोशनी से, ये रोशनी की तारीफ है, ये नूर हो गया, ये नूर हो गया। और मादा क्या है? अब आका अलैहिस्सलाम का जिसमें बशरियत भी था, जिसमें बशरी भी था, तो बशरी जिस्म तो साफ जाहिर है मादी जिस्म था, उस वजह से नजर भी आए, उस वजह से नजर भी आए। और आपने सारी कायनात के अंधेरों को छांट दिया, ये किसका काम है बोलिए? नूर और रोशनी का काम है ना कि अंधेरे को खत्म कर देती है। और खुफिया हकीकतें जो किसी को नजर नहीं आती थी, दुनिया नाबीना और अंधी हो गई थी, हुजूर के सदके से आका ने वो सारी खुफिया दिखाई न देने वाली हकीकतें दिखा दी, और जो हकीकतें मालूम न थी वो मालूम करवा दी, मालूम। और दिल भी ना थे, दिलों को नाबीना थे, बिनाई अता कर दी। तो मकसद ये, अब वो रोशनी आका अलैहिस्सलाम के नूर की वो अब भी कायम है, वो अब भी कायम है। तो ये सहाबा कराम के दौर में ये सारी चीजें थीं, और इनकी वजह से भी हुजूर मौजूद थे, और बज़ाहिर हयात ज़ाहरी मुबारक, हयात मुबारक से ज़ाहरी हयात के एतबार से भी जसदन भी मौजूद थे। अब फर्क सिर्फ ये हो गया कि जसदन जिस्मानी एतबार से आका अलैहिस्सलाम मज़ार अनवर में, कब्र अनवर में मौजूद हैं, और बकाया जितनी बातें मैंने कोट की हैं, नूरानियत की बात, रूहानियत की बात, नबुवत की बात, रिसालत की बात, तवज्जो की बात, तवस्सुल की बात, शफात की बात, करम नवाजी की बात, नूर की बात, हिदायत की बात, अंधेरे को छांटने की बात, मुर्दो दिलों को जिंदा करने की बात, हिदायत अता करने की बात, गमजदा दिलों को खुशियां अता करने की बात, सारी कायनात में अपना फैज और बरकत फैलाने की बात, इन सारी जियतों से जैसे उस वक्त मौजूद थे वैसे ही आज मौजूद, जैसे उस वक्त मौजूद थे वैसे ही आज मौजूद। और अब तो ये चीजें उससे भी ज्यादा होंगी और हैं, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल उला, आपकी हर बात की घड़ी पहली घड़ी से ज्यादा बालातर होगी। तो आपका भी हर घड़ी दर्जे भी तो बुलंद हो रहे हैं ना, आपके अपने भी, हर घड़ी आपके अपने भी दर्जे बुलंद हो रहे हैं, और दर्जे बुलंद होने से आपका अपना फैज भी उम्मत को बढ़ता चला जा रहा है। तो फैज भी पहले से कम नहीं बल्कि कहीं ज्यादा है। और उसकी एक वजह यह भी है कि पहले तो दो तरह से आका उम्मत को फैज दे रहे थे, कुछ बतरीके जसद, कुछ बतरीके रूह, बोलिए कुछ बतरीके जसद मुबारक जिसमें पाक के जरिए से, और कुछ अपनी रूह अकदस के जरिए से और तालीमात के जरिए से। अब जसद अकदस तो बज़ाहिरन उम्मत को नजर नहीं आता, तो जो फैज उस तरीक से मिलता होगा वो कमी भी सारी उम्मत के लिए अब रूहानी फैज के जरिए कर दी। तो मैं समझता हूं कि रूहानी फैज हर लम्हा पहले से भी बढ़ता जा रहा है और क्यामत तक बढ़ता जाएगा, और जब क्यामत का दिन होगा वो क्लाइमैक्स होगा फैज मुस्तफा का, वो क्या होगा? क्लाइमैक्स होगा। बिस्मिल्लाह।
तो ये ख्याल रखना चाहिए कि जान लो ये हकीकत, ज़हन नशीन कर लो कि अल्लाह के रसूल तुम्हारे अंदर मौजूद हैं। इससे ये मालूम हुआ कि किसी दौर में भी और उम्मत मुस्लिमा का कोई जमाना हुजूर अलैहिस्सलाम से खाली नहीं था। अगली बात, कोई दौर और कोई जमाना और कोई मुकाम उम्मत मुस्लिमा का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी से खाली नहीं है। अब यहां से फलसफा खत्म नबूवत भी समझ में आ जाना चाहिए। जब कोई दौर, कोई जमाना, कोई मकाम और कोई जमा आका अलैहिस्सलाम की मौजूदगी से खाली नहीं है, हर वक्त, हर दौर, हर जगह हुजूर मौजूद हैं, तो फिर किसी नए पैगंबर की गुंजाइश कैसे हो सकती? कोई हुजूर से बढ़कर होगा तो आएगा माशाल्लाह। आप समझ गए, नया नबी कैसे आ सकता है, नया पैगंबर कैसे आ सकता है? आ सकता है? नहीं आ सकता। जब खुद मौजूद हैं कयामत तक, तो लिहाजा अब नए नबी, नए पैगंबर, नए रसूल के आने का सिलसिला बंद हो गया, क्योंकि कयामत तक हुजूर खुद मौजूद हैं, खुद मौजूद हैं। तो पता चला कि हुजूर की वफात आपकी गैर मौजूदगी को पैदा नहीं करती। क्या समझाया? हुजूर की वफात से आपकी गैर मौजूदगी वाकई नहीं हुई। ये नुक्ता ज़हन में रख ले बेटे कि आका अलैहिस्सलाम की वफात है मुबारक और आपका विसाल पाक, वो हुजूर की गैर मौजूदगी का बायस बोलिए नहीं बना। हुजूर जिस तरह वफात और विसाल पाक से पहले मौजूद थे, उसी तरह बाद में भी मौजूद है। यानी विसाल पाक और वफात मुबारक से हुजूर की मौजूदगी पे असर नहीं पड़ा। वही मैंने बताया, यहां एक बारीक लतीफ नुक्ता है तलबा के लिए और बच्चियों के लिए। आप नूरुल इज़ा की पढ़ते हैं किताब, फिका में नूरुल इज़ा इब्तदाई किताब है फिका की, सादा किताब है और बड़ी प्यारी किताब है। उसके आखिर में ज़ियारत नबी का बाब है, ज़ियारत कब्र रसूल और ज़ियारत नबी का बाब है या नहीं? आप फिका की किताबों में देखेंगे, क्या उठा के देखें, कहीं आदाब का बाब होगा और ज़ियारत कब्र नबी का उन्वान होगा, कहीं कब्र का लफ्ज नहीं होगा, ज़ियारत नबी का उन्वान होगा। अब बताना यह चाहता हूं कि यह हुजूर की मौजूदगी की इससे बड़ी दलील क्या है कि पूरी उम्मत में जितने इमाम फिका हुए, ज़ियारत तो हुजूर की नहीं होनी, ज़ियारत तो कब्र अनवर की है। विसाल के बाद फुकहा ने जो किताबें लिखी, ये सियाबा के दौर में लिखी या बाद में लिखी, बोलिए ना। ये तो सारी किताबें उस दौर में लिखी गई जब हुजूर अलैहिस्सलाम का विसाल बाग हो चुका था, सदियों बाद में लिखी। जो बड़ी किताबें हैं इब्तदा दूसरी सदी में हो गई थी, तो विसाल के बाद लिखी गई। मगर कहीं ज़ियारत व कब्र नबी लिखेंगे, कहीं ज़ियारत व नबी लिखेंगे, तो ज़ियार कब्र नबी भी ज़ियारत व नबी है। ये उसूल है बता रहा हूं फिका का, कि वो कब्र पाक की ज़ियारत को ज़ियारत व नबी कह के लिखते, ज़ियारत व नबी कर के लिखते। और कब्र अनवर की ज़ियारत के वही आदाब हैं जो हयात ज़ाहिरी में हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के आदाब थे, वही आदाब जो आका अलैहिस्सलाम के दौर में, और मदीना पाक के वही आदाब आज भी हैं जो आपकी हयात ज़ाहिरी में मदीना पाक के आदाब थे। और गुंबद खजरा के नीचे जाली मुबारक के इर्द गिर्द मैंने बताया रफ उस सौत, आवाज ऊंचा करना न करना, वही आदाब हैं जो हुजूर की हयात ज़ाहिरी में थे। तो क्या पता चला? मालूम हुआ कि आका अलैहिस्सलाम की वफात से हुजूर की मौजूदगी खत्म नहीं हुई, और वफात आपकी गैर मौजूदगी का बायस नहीं बनी। इस आयत में तख़सीस ही नहीं है, बस ओवरऑल क़यामत तक के लिए ऐलान है, अन्ना फीकुम रसूलल्लाह, रसूलल्लाह तुम में मौजूद हैं। सिर्फ नेचर ऑफ प्रेजेंस चेंज हो गई। नेचर उस वक्त फिजिकल भी थी, स्पिरिचुअल भी थी, अब क़यामत तक के लिए स्पिरिचुअल है और फिजिकल भी है, मगर वो मज़ार अक़दस में। आदाब वही है,
तो एक तो ये बात नशीन हो गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अकीदा, अरब उरफा और औलिया ने इसके ऊपर बहुत कुछ बयान किया। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी, अब मौजू तो मेरा और चल रहा था, वो आदाब थे सोशल, इस पूरी सूरत के सोशल इंटरप्रटेशन चल रही थी, साइकोलॉजिकल थी, बिहेवियरल थी, ये मौजू तो हमारा सोशल साइकोलॉजिकल बिहेवियरल चल रहा था हर हर बात की, और मैं इस पर आऊँगा, मगर चूंकि एक जुमला हुजूर अलैहिस्सलाम की शान अकदस से रिलेटेड आ गया और अकीदे की बात है, तो मैंने कहा यहाँ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो जाए, अगले जुमा से इसका वो सब्जेक्ट आ जाएगा जो तसलसल से हमारा चला आ रहा है, एटिकेट्स का, सोशल बिहेवियर का, और जो पूरा जो साइकोलॉजिकल बिहेवियर का वो चीज आ जाएगी। तो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हुजूर सलाम के रोजे अकदस पे हाजिर हुआ, उनकी किताब है फयूज़ुल हरमैन, क्या किताब है? शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की फयूज़ुल हरमैन, उसमें फरमाते हैं कि मैं मजार अकदस पे आका अलैहि सलाम के कब्र पे हाजिर हुआ और मुराकबा किया, और फरमाते हैं मैंने देखा फिजा को जो इर्द गिर्द थी रोजे अतर के और मदीना पाक में, कब्र अनवर के इर्द गिर्द जितनी फिजा थी मैंने देखा, कअन्न अल-फिज़ा मुमतलियुन बिरूहिही अलैहिस्सलाम, और मैंने देखा कि सारी की सारी फिजा जैसे हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह अकदस के साथ लबरेज है, रूह अकदस के साथ लबरेज है, और आप फरमाते हैं मैंने ये मुशाहदा किया जैसे समंदर तलातम में हो और उसमें तमवज हो और रवानी के साथ मौजें उठ रही हों, एक तलातम के साथ उठ रही हों, मैंने देखा कि सारी फिजा में आका अलैहिस्सलाम की रूह अकदस और उसके अनवार का एक तलातम बपा है, इतनी अनवार और तजल्लियात और रूह अकदस के जो फयूजात थे इतने जोरों पर थे। तो ये शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी को सहाबा कराम के जमाने में तो नहीं थे क्या? आज से 300 साल 250 साल पहले है ना, तो 300 साल पहले होने का मतलब है अगर हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल के 1000 साल बाद, क्या अगर 1100 साल बाद, 1100 साल बाद फिजाएं हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह अकदस के फयूजात के साथ ममलूब हैं और एक तमवज है, एक तलातम है, 1100 साल बाद तलातम है, तो मजीद 400 साल बाद तो खत्म नहीं हो सकता ना, वो फिर क़यामत तक जारी रहेगा। एक तो ये, और फिर वही आका अलैहिस्सलाम की रूह अकदस का जो फैज है और उसकी जो मौजूदगी है और उसका जो तमवज है और उसका जो उरूज है फ्यूजात की लहरों का, वो क़यामत तक भी जारी रहेगा। ये मैंने एक कोटेशन दी शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी, याद रहेगी फ्यूजुल हरमैन से। एक कोटेशन दूसरी देता हूं मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह, इनकी मुल्ला अली कारी, शिफा तो आप जानते हैं अशिफा जी, काजी याज रहमतुल्लाह अलैह की किताब है हदीस में फजाइल पर अशिफा, उसमें एक मुकाम पर बयान आता है कि, और हदीस पाक भी है कुरान मजीद में भी, हुक्म है कुरान मजीद में भी है हदीस पाक में भी है, तो दोनों मजमूनों को मिलाकर मुकम्मल मजमून बयान किया है कि जब आप घर जाएं दाखिल हों घर वालों पर तो सलाम कहें, जब आप घर दाखिल होते हैं तो सलाम कहें। हदीस पाक में हुज़ूर सलाम ने फरमाया अगर आप घर दाखिल हों और घर में इत्तेफाक से कोई शख्स भी मौजूद ना हो, क्या घर वाले मौजूद नहीं हैं और आप दाखिल हों, तो सवाल यह है कि फिर उस हुक्म की तामील की जाए या नहीं, तो सलाम कहें तो किसको सलाम कहें, घर में तो है ही कोई नहीं। उस पर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब घर आओ और घर में कोई भी ना हो तो तब भी चुप ना करो, फिर मुझ पर सलाम कहो, ये हदीस पाक, फिर मुझे सलाम कहो, मुझ पर सलाम कहो। ये हदीस काजी अयाज रहमतुल्लाह अलैह ने अशिफा में नकल की, रिवायत की। इस अशिफा की शरा
मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह की है, शरह शिफा। क्या नाम है? शरह शिफा। वो दो कदीम नुस्खे उसके दो जिल्दों में थे। तो शरह शिफा में फिर इस मुकाम पर मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस की शरह की कि जब आप घर में दाखिल हों और घर में कोई भी ना हो तो हुजूर अलैहिस्सलाम पर सलाम पढ़ें। वो किस सेंस में पढ़ें? हुजूर पर सलाम कैसे कहा जाए? इसका रीजन, इस हदीस का रीजन बयान करते हुए आगे वो लिखते हैं, ले अन्ना रूहहु अलैहि सलातु वस्सलाम हाजिरुन फी बुयूत अहले इस्लाम। ये मुल्ला अली कारी फरमाते हैं कि उसकी रीजन, दलील ये है, वजह यह है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की रूह अकदस उम्मत मुस्लिमा के हर घर में मौजूद होती है, अहले इस्लाम के हर घर में मौजूद होती। मैंने आपको जुमला बोला था कि रूहानी तौर पर हुजूर अलैहिस्सलाम की मौजूदगी वफात से मुतासिर नहीं हुई, हर अहले इस्लाम के घर आका अलैहिस्सलाम की रूह अकदस मौजूद होती। यानी अल्लाह पाक ने आपकी रूह पाक को सुरियान फिल आलम, सारी कायनात में सरायत कर जाने का मुकाम अता कर दिया। जैसे हमारा पूरा जिस्म है पूरा, और इसमें जो जान है वो सर से लेके पूरे पांव तक सरायत किए हुए है। मरकज तो दिल है, मरकज हाथ काट दें तो खून अगर इतना ना बह जाए कि मौत वाके हो तो हाथ काटने से इंसान की जान तो नहीं निकलती, मौत तो नहीं वाके होती। आंख निकालने से होती है, कान काटने से होती है, बोलिए, टांग काट देने से होती है। आप टांग पूरी की पूरी कैंसर हो जाती है, काट देते हैं और उसको महफूज कर देते हैं, फिर वो हील कर जाता है जख्म, मगर जान खत्म, जिंदगी खत्म नहीं होती। एक उज्व ऐसा है अगर उसे जिस्म से निकाल दें तो जिंदगी निकल जाती है, वो क्या है? दिल है। तो पता ये चला कि दिल एक ऐसा मरकज है कि वो उस जिंदगी का घर है, वो जिंदगी का मुकाम है। अगर वो निकाल दिया जाए तो ऑटोमेटिकली जिंदगी सारी चली जाएगी, और अगर वो बरकरार रहे, उस आप कई काट दें तो उस काटने से पूरी जिंदगी जिस्म से, तो जिंदगी पूरे जिस्म में सरायत किए हुए है, और सरायत किए हुए है तो जिस्म का हर उज्व हिलता है, उंगली हिल रही है, उंगलियां हिल रही हैं, हिल रही हैं, सर हिल रहा है, बदन हिल रहा है, ये सारे जिस्म में जो नकल हरकत है ये उस जिंदगी की वजह से है। जिंदगी ना हो तो जिस्म का कोई उज्व भी हरकत ना करे, जो उज्व मफलूज हो जाते हैं, जिस्म में से लाइफ निकल जाती है वो उज्व डेड हो जाता है, तो फिर वो हरकत नहीं कर, तो हरकत जिंदगी की वजह से है। तो आपने देखा कि जिंदगी सर से पांव तक है हर उज्व में, मगर किसी एक उज्व को काटने से जिंदगी नहीं खत्म होती, जिंदगी खत्म होती है उस दिल को निकालने से, समझ गए? इसी तरह आका अलैहिस्सलाम को की रूहानी हया, रूहानी हाजिरी को, हाजिर होने को, मौजूदगी को अल्लाह पाक ने जिस्म के अंदर जिंदगी के मुमासिल बना दिया है कि सारी कायनात की जिंदगी हुजूर की रूह पाक, हुजूर की मौजूदगी कायनात की जिंदगी है। सारी कायनात में आका अलैहिस्सलाम की रूहानियत ने सिरायत कर लिया है। अब मरकज कब्र अनवर है, उसकी हैसियत, कब्र रसूल की हैसियत सारी कायनात के दिल जैसी, कब्र रसूल की हैसियत सारे कायनात के दिल की तरह है। वो मुकाम है हयात कायनात का। कब्र क्या है? मकान और मुकाम है हयात कायनात का, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम वहां आराम फरमा है। मगर आपकी रूहानियत पूरी कायनात को इस तरह जिंदा रखे हुए है जिस तरह जिंदगी जिस्म के हर उज्व को जिंदा और सलामत रखती है। ये बात समझ गए ना? तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि इस तरह मुल्ला अली कारी ने फरमाया कि अहले इस्लाम में से हर घर में आका अलैहिस्सलाम की रूह पाक मौजूद होती, इसलिए जब जाओ सलाम करो, और मस्जिद में भी जब कदम रखते हैं तो हुजूर पे सलाम पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा इफ्तहली अबवाब रहमतिक व फज़लिक, यह है पूरी दुआ। तो मस्जिद में भी हुजूर पे सलाम करो। और फिर मुल्ला अली कारी ने और काजी अयाज ने नकल की हैं सहाबा ताबेइन तबा ताबेइन की रिवायात कि कई सहाबा और ताबेइन ऐसे थे कि जब मस्जिद में दाखिल होते तो अस्सलामु अलैका या मोहम्मद कहते थे,
दुनिया में जिस मुल्क में भी जिस मस्जिद में दाखिल होते तो अस्सलाम अलैका या मोहम्मद, आका अलैहि सलाम को खिताब करके सलाम करते थे। क्यों? लिअन्ना रूहहु हाजिरुन फी बुयूति अहलिल इस्लाम। जब हर मुसलमान के हर घर में हाजिर है तो अल्लाह के घर में क्यों नहीं हाजिर होती? वो तो पाकीजा जगह है। ये रूहानी हुजूर है। ये क्या है? रूहानी तौर पे मौजूदगी है आका अलैहि सलाम। इसी चीज को फिर औलिया कराम ने और भी बहुत सी जगहों पर बयान फरमाया। और जो इमाम नभानी हैं, इमाम नभानी, उन्होंने जवाहिरुल बिहार में बड़ी प्यारे प्यारे अंदाज के साथ इस नुक्ते को बयान किया है। इमाम नभानी ने जवाहिरुल बिहार में, और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने, क्या शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने भी इन चीजों को बड़े लतीफ और प्यारे अंदाज के साथ बयान किया। मदारिज नबुवत में और बहुत सी कुतुब में, अल्लुमात में, अशियातुल लुमात में मिशकात शरीफ की शरह है। और मुल्ला अली कारी ने मिरकातुल मफातीह जो शरह है मिशकातुल मसाबी की, उसमें भी बाज जगहों पर इसको बयान किया। इमाम इब्ने हजर मक्की के हवाले से भी बड़ा बयान किया। बहुत सारी चीज, ये वो चीज थी। तो समझाना मकसूद ये है कि ये अकीदा और ये तसव्वुर और ये इस्तेहजार रखना चाहिए, जहन में ये बात महफूज और हाजिर रखनी चाहिए कि आज भी और क़यामत तक आका अलैहिस्सलाम रूहानी तौर पे इस पूरी कायनात में मौजूद है, हर दौर में हर जगह मौजूद है। लिहाजा अदब हुजूर अलैहिस्सलाम का कायम और दायम रहना चाहिए, और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम से फैज भी इंसान हासिल कर सकता है। ये वजह है कि जहां भी हो इक्तिसाब फैज में कोई रुकावट नहीं, जिस जगह रहे आका का फैज उसको वहीं मुयस्सर हो सकता है, तवज्जो हो सकती है। वमा अलैना इल्लल बलाग। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।